एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी बर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में लग रही मेघुआ पाग संग झिपिझिपि वर्षा आज 4टी जिला को रेड वार्निंग जारी होता बेले 13टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होती। तेज आगामी दिन में ओडिशा रे केउं जिले में अधिक मात्रा में वर्षा रही केउं जिला को बिजुली घड़घड़ी सतर्कता जारी कर भिडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर किंतु ता पूर्व भिडियो गोटे लाइक करूँ सांग सहित भिडियो अधिक मात्रा शेयर करूँ। आपण मैंने आम चैनल पर प्रथम थर आम न्यूज को देखुए ताहले आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर आसुवा बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखिए। आपण मैंने आम न्यूज को केउं जिले देखुं तले कमेंट बॉक्स से निहाती जनइबे जहाद्वारा जब भी जेकोसी न्यूज रिलेटेड लाटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। तेज चलतु आ लेट नक बर्तमान खबर पर नजर पकेबा। तेज राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु और लघुचाप सक्रिय प्रभाव में राज्यर प्रबल वर्षा होउछि। आज मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ संबलपुर को रेड वार्निंग जारी कर बेले झारसुगुड़ा बरगढ़ बलांगीर सोनपुर बौद्ध देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर बालेश्वर भद्रक कंधमाल कलाहांडी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। एही सब जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित गोटे कि 2टी स्थान में वज्रपात और घड़घड़ी आशंका कर आसंताकाली केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक नयागढ़ नुआपड़ा रायगड़ा कोरापुट नवरंगपुर और मालकानगिरी जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि। एही सब स्थान में गोटे कि 2टी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात होवार आशंका कर वर्षा समय पवन बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर प्रति घंटा बहिबार आशंका कर विशेषकर उत्तर उपकूल और दक्षिण ओडिशा को प्रबल अति प्रबल वर्षा अलर्ट जारी कर आगामी 3 दिन समुद्र तलिया लोक मैंने मत्स्यजीवी मानक समुद्र भितर को न जावाई बारण कर राज्य में यह पाग आसंता 12 तारिख जाए लगी रही पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग। तेज राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु और लघुचाप सक्रिय प्रभाव में राज्यर प्रबल वर्षा होउछि। आज मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ संबलपुर को रेड वार्निंग जारी कर बेले झारसुगुड़ा बरगढ़ बलांगीर सोनपुर बौद्ध देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर बालेश्वर भद्रक कंधमाल कलाहांडी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। एही सब जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित गोटे कि 2टी स्थान में वज्रपात और घड़घड़ी आशंका कर आसंताकाली केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक नयागढ़ नुआपड़ा रायगड़ा कोरापुट नवरंगपुर और मालकानगिरी जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि। एही सब स्थान में गोटे कि 2टी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात होवार आशंका कर वर्षा समय पवन बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर प्रति घंटा बहिबार आशंका कर विशेषकर उत्तर उपकूल और दक्षिण ओडिशा को प्रबल अति प्रबल वर्षा अलर्ट जारी कर आगामी 3 दिन समुद्र तलिया लोक मैंने मत्स्यजीवी मानक समुद्र भितर को न जावाई बारण कर राज्य में यह पाग आसंता 12 तारिख जाए लगी रही पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग।